अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हमारा यूट्यूब चैनल अहमद दवाखाना ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि बीमारियों के हिसाब से वीडियोस हर वक्त आप तक पहुंच सकें। शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं डॉक्टर अहमद खान नियाज़ी। होपफुली आप सब खैरियत से होंगे। आज इस वीडियो के अंदर एक बनी बनाई रेमेडी को डिस्कस करेंगे। बिकॉज हमने नज़ला ज़ुकाम खांसी के हवाले से बहुत सारे सिरप बनाए, बहुत सारी हमने इसके हवाले से जोशांदा बनाया, हमने काढ़े बनाए, हमने सफूफ डिफरेंट किस्म के आपको गाइड किए जो कि नज़ला ज़ुकाम खांसी और बलगम और चेस्ट इन्फेक्शन में आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो आज इस वीडियो के अंदर उन दोस्तों के रिक्वेस्ट को पूरा किया जाएगा। बिकॉज बहुत सारे लोगों को घर की सहूलियात अवेलेबल नहीं होती। बहुत सारे हमारे ऐसे भाई बहनें दोस्त यार ऐसे होते हैं कि जो हॉस्टल लाइफ गुजार रहे होते हैं, या फिर उनका जॉब सर्कल एक ऐसा होता है कि जिसके अंदर उनके पास इतना टाइम नहीं होता कि वो तमाम इंग्रेडिएंट्स जो हम वीडियो के अंदर बताते हैं वो चीज़ें अवेलेबल करें, उनको बनाएं और फिर उनका इस्तेमाल करें। हत्ता कि वो ज़्यादा बेहतर होती हैं आप लोगों के लिए, और इसीलिए आप लोगों के लिए लेके आते हैं कि आप उनको घरेलू सतह पे खुद से इस्तेमाल करें और उनसे फ़ायदा हासिल करें। लेकिन अगर आप ये तमाम चीज़ें नहीं करना चाहते तो आज हम खांसी के हवाले से इस वीडियो के अंदर शरबत सदर को डिस्कस करेंगे कि अगर आपको गले के अंदर खराश होती है और उस खराश की वजह से आपकी खांसी स्टार्ट होती है, मीन टू से कि वैसे नॉर्मली आपको कोई खांसी नहीं है लेकिन आपको गले के अंदर किसी वक्त भी खराश से स्टार्ट होती है और वहां से फिर खांसी स्टार्ट होती है और वो फिर इतनी सवेर हालत इख्तियार कर लेती है कि या तो आपको वोमिट आ जाती है, या आपका दिल भर आता है, आपको वोमिट से फील होना स्टार्ट हो जाती है, या आंखों से पानी आना स्टार्ट हो जाता है। तो अगर आप इस सवेर हालत के अंदर खांस रहे हैं और मौजूद हैं तो इसके लिए आप शरबत सदर को इस्तेमाल कर सकते हैं। या फिर आपके गले के अंदर इन्फेक्शन हो चुका है। एक तो इन्फेक्शन इस वजह से हो सकता है कि आपका गला जो है बिल्कुल रब हो जाता है खांस खांस के, उसके अंदर स्क्रैच से पड़ जाते हैं, तो उस वजह से आपको पेन सा एक हल्का गले के अंदर रहने लग जाता है। और गले के अंदर अगर पेन होगा तो आपका पूरा दिन जो है वो स्पॉइल हो सकता है, आपकी पूरी बॉडी के अंदर एक बुखार की कैफियत सी रहती है। तो अगर गले के अंदर इन्फेक्शन हो चुका है या मौसमी असरात की वजह से आपका गला खराब है, आपने कोई ठंडा पानी वगैरह या इस तरह की कोई चीज इस्तेमाल की है जिसकी वजह से आपके गले के अंदर दर्द सा पैदा हो गया, टॉन्सल से बन चुके हैं, या फिर आपको नज़ला जुकाम है, क्या कोई भी मौसमी असरात की वजह से या वैसे ही रूटीन में आपको नज़ला जुकाम है, तो आप शरबत सदर को इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपको सांस की तंगी है कि आप जो है सांस लेते हैं तो उसमें आपको थोड़ा बोझ सा फील होता है, या फिर सुबह आप जब उठते हैं, वैसे नज़ला बलगम के लिए ये सिरप नॉर्मली इस्तेमाल नहीं होता लेकिन समटाइम ये होता है कि सुबह आप जब उठते हैं तो आपको हल्का सा बलगम सा आता है। वैसे नॉर्मली आपकी खुश्क खांसी होती है लेकिन सुबह उठने के बाद आपको हल्का सा बलगम सा फील होता है खांसी के साथ, तो देन आप इसी शरबत सदर का एक चम्मच जो है ग्रीन टी के अंदर, एक कप ग्रीन टी बनाए अपने सामने रखें, उसके अंदर उसी कप के अंदर, पूरी ग्रीन टी के अंदर नहीं, सिर्फ उसी कप के अंदर आप एक चम्मच शरबत सदर का सुबह नाश्ते के बाद इस्तेमाल करें तो इंशाल्लाह ये आपका जो हल्का सा बलगम है उसको भी निकाल देगा, और आपकी जो खुश्क खांसी है, आपके गले के अंदर इन्फेक्शन है, आपको नज़ला जुकाम है, या आपको कोई ऐसी एलर्जी है जिसकी वजह से आपको सांस लेने में दिक्कत हो रही है, तो इन तमाम मसाइल के लिए आप करशी इंडस्ट्रीज का शरबत सदर इस्तेमाल कर सकते हैं। ये इजीली आपको किसी भी हर्बल स्टोर से मिल सकता है, पंसारी की दुकान से आपको मिल सकता है, और अब तो करशी इंडस्ट्रीज के जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो ऑलमोस्ट हर सिटी छोटी बड़ी शहर में अवेलेबल है, तो आप उन डिस्ट्रीब्यूशन से जाके इस प्रोडक्ट को ले सकते हैं। निहायत ही मुनासिब रेट में अवेलेबल होती है और आप इसके असरात बहुत बेहतर होते हैं, इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं होता, मुनासिब रेट में आपको अवेलेबल होती है, आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। इंशाल्लाह बहुत ज्यादा इफेक्टिव है, आप इसको इस्तेमाल करें, बहुत ज्यादा आपको रिलीफ मिलेगा। और इसके साथ साथ कुछ परहेज बता देता हूँ कि जब आप इस सिरप को इस्तेमाल करते हैं नज़ला जुकाम खांसी बलगम के लिए या सांस की तंगी के लिए, तो आपने चावल दही पराठा ऑयली चीजें जैसे समोसा पकौड़ा हो गया या ठंडा पानी, इसको सिर्फ 3 से 4 दिन के लिए इन चीजों से आप परहेज करें। कोशिश करें कि आप इन परहेज को फॉलो करें और इस सूरत हाल के अंदर इस सिरप को इस्तेमाल करें। इंशाल्लाह बहुत जबरदस्त आपको रिजल्ट्स मिलेंगे और आप इससे फायदा हासिल कर सकेंगे। तो हमेशा की तरह एंड में आपको कहना चाहूंगा कि हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफिज।